थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच थैंक यू। सो टुडेज टॉपिक विच इज अलॉटेड टू मी दैट इज फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन एंड जुडिशियरीज रोल। सो हाउ द जुडिशियरी इज गोइंग अबाउट रिगार्डिंग दिस ह्यूमन राइट्स ऑफ द स्पीच एंड एक्सप्रेशन एंड वॉट आर द डिफरेंट एक्सटेंशंस एंड एक्सपेंशंस ऑफ द जुडिशियरी इन रेस्पेक्ट ऑफ द फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। Now, simply if we go by the speech and expression, it comes to the mind that this is a right which is conferred upon a citizen. So, what he wants to speak, then this right is there for speaking as well as for expression. Because we all know that there are different types of the people in the country, the entire globe. And whereby there are the persons who are disabled, who cannot speak, there are different types of the things. So maximum caution has been taken while drafting this right so as to include not only speech but also expression as the part of this right. जहाँ तक इस right की बात है speech and expression, तो इसमें बोलने के साथ साथ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की भी बात कही गई है और अभिव्यक्ति उन लोगों के लिए जो बोल नहीं सकते हैं, अभिव्यक्ति उन लोगों के लिए जो अपना विचारों को इस तरीके से प्रदर्शित करना चाहते हैं जो सिर्फ बोलने से नहीं बल्कि उनकी किसी और कलाओं के द्वारा वो अपने आप को प्रदर्शित कर सकें, इसलिए इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कहना चाहिए चीज़ों को लेने की कोशिश की गई और इसीलिए इसको फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात कही गई है। और जहाँ तक एक्सप्रेशन की बात है, the court has interpreted this word expression to include many things, but prior to going to proceed for the judicial interpretation on the term of freedom of speech and expression, we must know as to why we require this right of freedom of speech and expression. Kyun zarurat hai hame is right ki? This is the very basic freedom, kyunki har cheez hum kehte hain hame right hai, but this is a freedom to all of us as per the constitutional provision. So one thing which is required, or we can say the importance of this freedom of speech and expression, is that it helps the individual for the self fulfillment. अपने जीवन को किस तरीके से डेवलप करे, क्या क्या चीजें हैं उसके लिए, क्या जरूरतें हैं उनको, कैसे आगे लेके जाए, अपने आप को कैसे प्रदर्शित करे, अपने आप को कैसे establish करे. So for that self-fulfillment, to attain that self-fulfillment, this freedom of speech and expression is very important. And at the same time, the discovery of truth, कि सच्चाई क्या है उसको जानने के लिए भी हमें ये speech and expression की जरूरत पड़ सकती है. इसके साथ ही साथ, as we all know that India is a democratic nation, so in that democracy, this speech and expression is having a higher importance, a higher value. Because if you will not participate in the democratic functions, then you will not be given the proper information about the government functioning, then the democracy cannot survive. The democracy hai jo prajatantra hai, jiski ek seedhi si paribhasha Abraham Lincoln ne Gettysburg lecture mein apna kahi thi, that democracy is for the people, by the people, of the people. So un people ki ye apna ek adhikar hai, ye unki swatantrata hai ki wo kis tarike se अपना इन विचारों को व्यक्त कर सकें, पब्लिक डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकें, और साथ ही साथ जो गवर्नमेंट काम कर रही है उसकी पॉपुलर गवर्नमेंट की फंक्शनिंग में अपने विचारों के साथ, अपनी अभिव्यक्ति के साथ वो किस तरीके से अपने आप को उसका एक पार्ट समझ सके, क्योंकि पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी में जरूरी है कि हर नागरिक को बोलने का अधिकार हो, उसको अपनी अभिव्यक्ति का भी अधिकार हो. So when we talk about the freedom of speech and expression, then we see that in India, freedom of speech and expression does not include the freedom of press. जो press की स्वतंत्रता है वो हमारे संविधान में नहीं लिखी गई, लेकिन हम अगर American constitution की बात करें तो first amendment of the this American constitution that provides for freedom of speech as well as of press also, and that too without any restriction. बिना किसी restriction के, बिना किसी exception के वो right वहाँ पर available है US में citizens को. But prior to move to the various provisions as to what are the human rights instruments which speaks about this right to freedom of speech and expression,
what type of the information rights are there in the international instrument. One thing which you must all know is very important, that when we talk about the freedom of speech and expression, then there is a requirement to get into law. Law ki agar zarurat hai hame, aur law ki hame assistance chahiye is freedom of speech and expression ke liye, then there must be communication. Communication is a must, otherwise that would not come under the law. Ek communication zaruri hai. Communication ka means that if I am a writer, then it must require a reader also. If I am speaking something, there must be a listener also. Okay, if I am performing, then there must be a viewer also. Agar main kuch perform kar rahi hu to usko dekhne wala hona chahiye. That means audience is required. Audience is required so that it may be a two-way function. That is, viewers are required for the performer, listeners are required for the speakers, and readers are required for the writer. So this is how a communication between these two is very important for the purpose of this freedom of speech and expression to come under the law. Because kai baar aisa hota hai ki vyakti akela baitha hua hai and just he is singing or he is crying or weeping. Akele mein baitha hai apne emotions ko out karne ke liye, to bring out the emotions. He can sing in privately, he can dance privately, he can weep privately. Apna akele mein baith ke wo ro raha hai, ga raha hai, dance kar raha hai. So what just in order to bring out the emotions, and there is no audience for that emotional values or emotional functions of that particular person concerned. So in that way, this assistance of freedom of speech and expression will not be available. The only thing is that there must be a communication, and that communication is between two and more parties, and then this come under the law of this freedom of speech and expression. When we talk about the speech and expression, then there are different types of the speech. For example, symbolic speech. Ek symbol ki tarike se humne kuch kaha. For example, you must be aware about various band, dharna, then this putting this black ribbon on the arm. कि अपने हाथ पे सफेद काला रिबन बांध लिया और एक अपना प्रदर्शित कर दिया कि हम इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं, या हम कोई मूवमेंट में जा रहे हैं, या एक धरना प्रदर्शन कर दिया. तो इस तरीके की क्या है, दीज आर कॉल्ड टू बी द सिंबॉलिक स्पीचेस. दिस इज ऑल्सो देयर, बट ऑल सिंबॉलिक स्पीचेस आर नॉट कैन बी सेड टू बी लीगलाइज्ड अंडर दिस पर्टिकुलर फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. देन देयर आर कॉमर्शियल स्पीचेस ऑल्सो. Because we are living in a country, or we are living in a world which is having a mixed economy or economy based world, where commercial advertisements are very much important. So jab koi serial aata hai, koi hum is tarike ki cheeze dekhte hain, akhbar padhte hain, newspaper padhte hain, to usme ek bahut sa hissa hai commercial advertisements ke liye bhi hota hai. To kya wo bhi speech and expression ka hissa hai ya nahi hai, usko bhi hum speech kahenge या नहीं कहेंगे. तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द एक्सपेंशन ऑफ दिस फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. नाउ सो फॉर एज फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन एज अ ह्यूमन राइट इज कंसर्न, देन वी हैव यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स 1948, एंड आर्टिकल 19 ऑफ दिस UDHR प्रोवाइड्स फॉर दिस फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. And it says simply that everyone has a right to freedom of opinion and expression. Opinion and expression, and these rights also include under this UDHR to the freedom to hold the opinion, and without any interference, or it can seek or receive or impart information. जो आर्टिकल 19 है UDHR का, वो केवल ये नहीं कहता है कि आप अपनी ओपिनियन दे सकते हैं या एक्सप्रेशन कर सकते हैं, बल्कि साथ ही साथ आप वो दूसरे की ओपिनियंस लेने का बिना किसी इंटरफेरेंस के इंफॉर्मेशन जो सूचनाएं हैं उनको मालूम करने का, जानकारी लेने का, प्राप्त करने का, उनको देने का, ये सारे अधिकार आपके पास हैं. And these are not only through the print media or electronic media. By all means, you have to be entitled under this Article 19 of the UDHR. So this is the foremost important UDHR principle, which speaks about the
फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, जो स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात करता है वो UDHR। इसी तरीके से अब अगर हम आगे देखें कुछ और इंटरनेशनल और रीजनल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहां पर फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात कही गई है, ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो लैंग्वेज इन सभी चार्टर्स में, डिक्लेरेशंस में, कन्वेंशंस में ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन अलग अलग उसके प्रोविजन, अलग अलग प्रावधान अलग अलग चार्टर्स में किए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल UDHR आर्टिकल 19 इसकी बात करता है, इसके साथ ही साथ एक और इंटरनेशनल कवनेंट है जिसको हम इंटरनेशनल कवनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स के नाम से जानते हैं, ICCPR। तो ICCPR का भी आर्टिकल 19 ही है। ये इसलिए याद करने में भी अच्छा लगेगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में भी आर्टिकल 19 है, UDHR का भी आर्टिकल 19 है, और ये जो ICCPR है इसका भी आर्टिकल 19 ही है जो राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात करता है। एंड ICCPR आर्टिकल 19 आल्सो कन्फर्स दिस राइट ऑन एवरीवन, हर किसी को ये अधिकार देता है कि वो अपनी ओपिनियन फ्रीडम उसको है कि वो इंफॉर्मेशन ले सके, इंफॉर्मेशन दे सके, इंफॉर्मेशन के लिए जानकारी हासिल कर सके, उसको किसी भी मीडिया के थ्रू, अपने चॉइस के मीडिया के थ्रू उनको रिसीव कर सके। बट इन ICCPR वन थिंग विच इज इम्पॉर्टेंट इज दैट दिस राइट इज सब्जेक्ट टू, उसके ऊपर कुछ कंडीशंस लगे हुए हैं, एंड दोज कंडीशंस आर दैट इट इज नॉट अगेंस्ट द रेस्पेक्ट ऑफ द राइट्स ऑफ द रेपुटेशन ऑफ, कि दूसरे की रेपुटेशन के अगेंस्ट में जाके आप इस तरीके के अपने अधिकार का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ दूसरी जो रेस्ट्रिक्शन है इस पे वो ये कि नेशनल सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए, फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ नेशनल सिक्योरिटी, पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक हेल्थ एंड मॉरल, ये इसमें प्रतिबंध है कहना चाहिए ICCPR में, कि आपको सूचना प्राप्त करने का अधिकार है, आपको अभिव्यक्ति करने का अधिकार है, लेकिन आपका ये अधिकार एब्सोल्यूट नहीं है, पूर्ण नहीं है, इस पे कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं। और वो प्रतिबंध जो हैं वो एक तो ये कि इसमें आपको जो दूसरे की रेपुटेशन है उसको रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, और दूसरा ये कि ये नेशनल सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के साथ ही साथ पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक हेल्थ और मॉरल्स के अगेंस्ट में भी ना हो, तब ये आपको अधिकार प्राप्त है ICCPR के आर्टिकल 19 में। Then we move forward for another, we can say, international convention where we find this right to free speech and expression. That is Convention on the Rights of Child. जो 1989 की convention है CRC, उसमें भी दिया गया है, बच्चों को भी अधिकार दिया गया है कि उनको किस तरीके से freedom of expression कर सके। तो उसका article 13 जो है, CRC का article 13 है, वो ये हर बच्चे को ये राइट प्रोवाइड करता है कि राइट टू फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, एक्सप्रेस करने का उनको अधिकार है, इंक्लूडिंग उनको भी राइट टू दिस फ्रीडम इज टू सीक एंड रिसीव एंड पार्ट इंफॉर्मेशन ऑन द आइडियाज ऑफ ऑल काइंड, जिस तरीके के विचार आ रहे हैं उन सबको दूसरों में, अपने में अभिव्यक्त करने का ये अधिकार दिया है आर्टिकल 13 में। और इसके साथ ही साथ आर्टिकल 17 भी है CRC का, जो एक्सेस टू इंफॉर्मेशन की बात करता है कि आप सूचना के अंदर किस तरीके से एक्सेस पा सकते हैं, उसमें कैसे जा सकते हैं, तो उसके लिए स्टेट पार्टीज के ऊपर ये ऑब्लिगेशन है कि स्टेट पार्टीज जो इस कन्वेंशन की हैं वो ये सिक्योर कर लें, उसको वो एंश्योर कर लें कि जो हर बच्चा है उसको इंफॉर्मेशन मिल सके, अलग अलग जगह से जो भी नेशनल इंटरनेशनल रिसोर्सेज हैं उन सभी से उसको इंफॉर्मेशन मिल सके। तो CRC का आर्टिकल 13 और आर्टिकल 17 आल्सो प्रोवाइड्स फॉर द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एज वेल एज एक्सेस टू इंफॉर्मेशन। देन अनदर इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट फॉर विच वी कैन ड्वेल अपॉन, दैट इज अमेरिकन कन्वेंशन ऑन द ह्यूमन राइट्स। अमेरिकन कन्वेंशन ऑन ह्यूमन राइट्स जो है उसका आर्टिकल 13, इट स्पीक्स इन द सिमिलर लैंग्वेज। मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा एक आइडिया देना चाहती हूँ कि इंटरनेशनल लेवल पर वो कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहाँ इनकी बात कही गई है। जैसा मैंने कहा कि ऑलमोस्ट लैंग्वेज सबकी एक ही है, जो भी सूचना का और इसका अपना अभिव्यक्ति का अधिकार है उसकी लैंग्वेज ऑलमोस्ट एक है हर किसी में, लेकिन अलग अलग रीजनल लेवल पर भी इसमें बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स बने हैं। तो इंटरनेशनली यूनाइटेड नेशंस की तरफ से UDHR, ICCPR और CRC, लेकिन उसके बाद अगर हम और आगे बढ़ते हैं, हम रीजनल लेवल पे देखते हैं तो अमेरिकन कन्वेंशन ऑन ह्यूमन राइट्स है,
और अमेरिकन कन्वेंशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का आर्टिकल 13 इसी की बात करता है, एक्सप्रेशन की बात करता है, इम्पार्टमेंट एक्सेस टू इंफॉर्मेशन की बात करता है। उसके बाद यूरोपियन कन्वेंशन ऑन ह्यूमन राइट्स एंड फंडामेंटल फ्रीडम्स है, एक यूरोपियन कन्वेंशन ऑन फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स एंड फंडामेंटल फ्रीडम्स है, 1950 का है वो। उसके आर्टिकल 10 में यही बात कही गई है कि हर व्यक्ति को अधिकार है कि वो अपनी अभिव्यक्ति कर सके और उसको सूचना प्राप्त करने का भी अधिकार है, सूचना दूसरों को देने का भी अधिकार है। देन अफ्रीकन चार्टर ऑन ह्यूमन राइट्स दैट इज ऑफ 1981, उसका भी आर्टिकल 9 है, दैट स्पीक्स इन द सिमिलर टर्म्स ऑफ द स्पीच एंड एक्सप्रेशन एंड फॉर द एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन। और इन सभी में प्रतिबंध भी लगे हुए हैं नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर और पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक हेल्थ एंड पब्लिक मोरालिटी। देन वी सी इंटरनेशनल कन्वेंशन, एक और आई थी, दैट इज फॉर द एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म्स ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, कि अगर जाति के नाम पे, किसी रेस के नाम पे किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो उसका भी एक आर्टिकल 7 है जो इस तरीके के प्रावधान को करता है। तो हम देखते हैं कि रीजनल लेवल पर भी काफी इंटरनेशनल ये इंस्ट्रूमेंट्स दिए गए हैं जिसमें कि राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन एंड एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन की बात कही गई है। देयर इज एन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन और डिक्लेरेशन बाय यूनेस्को इन 1978, सो यूनेस्को डिक्लेरेशन ऑल्सो प्रोवाइड्स अंडर आर्टिकल 1 and 2, the very first and second article provides for this speech expression and access to information. And information regarding or expression regarding the environment से संबंधित किस तरीके से सूचनाएं प्राप्त की जा सकती हैं, इसके लिए भी स्पेसिफिक एक डिक्लेरेशन था, रियो डिक्लेरेशन 1992 का, इसमें भी इस संबंध में जानकारी दी गई है। देन UN जनरल असेंबली के बहुत सारे रेजोल्यूशंस हैं जिसमें बात कही गई है, अफ्रीकन यूनियन कन्वेंशन की 2003 की, उसमें आर्टिकल 9 को बताता है। साथ ही साथ अरब चार्टर भी एक था ऑन ह्यूमन राइट्स व्हिच स्पीक्स अबाउट दिस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड एक्सेस टू इंफॉर्मेशन अंडर आर्टिकल 32 ऑफ दैट। सो व्हेन वी टॉक अबाउट एट नेशनल इंटरनेशनल लेवल एंड रीजनल लेवल वी फाइंड दैट देयर आर मेनी प्रोविजंस ऑफ मेनी इंस्ट्रूमेंट्स व्हिच प्रोवाइड्स फॉर द स्पीच एंड एक्सप्रेशन एज वेल एज टू सीक रिसीव एंड इम्पार्ट इंफॉर्मेशन। Then it comes that information or this speech and expression is really a very important right which has been conferred upon the citizen concerned, because it is said that information is the currency of democracy. Thomas Jefferson थे, उन्होंने कहा था कि information जो है वो क्या है, democracy के लिए currency का काम करती है। So information is the currency for a democracy. And in that currency, this is the right of every citizen that how he or she goes about for having or exercising this particular right. And that's why we find that in India, the Constituent Assembly, when it was speaking about or it was debating on this particular, right to freedom of speech and expression, then there were certain arguments on this article 19, because when we talk about article 19(1)(a) under the Constitution of India, that confers a right on the citizen for freedom of speech and expression. So jab article 19 ka jab debate chal raha tha constituent assembly mein, us samay jab pehla draft aaya to draft article 13 tha uska, constitution ka jo draft article tha that was article 13, और उसमें ये 7 जो फ्रीडम्स थी उनकी बात कही गई थी उस समय भी। राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो 44th अमेंडमेंट के बाद से हटा दिया गया है आर्टिकल 19 में, बाकी जो हमारी फ्रीडम्स दी गई हैं, तो पहली फ्रीडम हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन है। तो जब ये फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात हो रही थी तो उसके साथ ही साथ रेस्ट्रिक्शंस की भी बात आई कि किस तरीके से इनको प्रतिबंधित किया जा सके, क्योंकि when the constitution was being drafted at that time the various constitutions of the world which were existing were provided by the constitutional advisor, V.N. Rao was the constitutional advisor, उन्होंने जगह जगह के constitutions को लाके इकट्ठा किया और कई सब कमेटीज बनाई गई थी constitution को बनाने के लिए। तो जो fundamental rights की committee थी उसके सामने भी constitution कई countries के constitutions लाके रखे गए, और जहाँ पे खास करके जो American constitution था
उसमें जब अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन आया तो किसी तरीके के कोई अधिकारों की बात नहीं कही गई थी 1789 में. उसके बाद 2 साल के अंदर ही 10 अमेंडमेंट्स वर ब्रॉट इन द अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन. पहली ही बार में 10 अमेंडमेंट्स लाए गए, जिनको बिल ऑफ राइट्स भी कहा जाता है वहाँ का. तो उन अमेंडमेंट्स में राइट्स की बात कही गई, और जो फर्स्ट अमेंडमेंट था दैट वॉज रिलेटिंग टू दिस फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड प्रेस. तो उस पर किसी भी तरीके के रेस्ट्रिक्शंस नहीं लगाए गए थे. लेकिन क्योंकि 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन ये अमेंडमेंट के बाद बहुत सारे केस लॉ अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट ने इस तरीके से दिए कि कोई भी राइट अपने आप में एब्सोल्यूट नहीं हो सकता है, कहीं ना कहीं उस पर प्रतिबंध की आवश्यकता होती है. तो कोर्ट ने ही कई तरीके के उस पर रेस्ट्रिक्शंस लगाने की कोशिश की, एंड पर्टिकुलरली पुलिस पावर वॉज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द पर्पज ऑफ अंडरस्टैंडिंग दिस फंडामेंटल फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन इन रेफरेंस टू द US कॉन्स्टिट्यूशन. तो जब हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन पर डिबेट चल रहा, कॉन्स्टिट्यूशन के इस पर्टिकुलर आर्टिकल पर डिबेट चल रहा था, तो उस समय हमारे यहाँ के जो ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर्स थे उन्होंने पहले ही वो सारे रेस्ट्रिक्शंस इस आर्टिकल पर लगाने की कोशिश की कि जिससे कि जुडिशियरी को अलग से कोई ऐसा डिस्क्रिप्शन ना दिया जाए कि वो इन पे कुछ इनको इम्पोज करे. इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन में ही वो सारे रेस्ट्रिक्शंस लगाने की बात कही गई. तो जब कॉन्स्टिट्यूशन का जब पहला ड्राफ्ट जिसकी मैं बात कर रही हूँ आर्टिकल 13 इस पर जो अपना उसने दिया, तो इन इस पर जो रेस्ट्रिक्शन लगाई गई उसमें रेस्ट्रिक्शन में उस समय सेडिशन की भी बात कही गई, लाइबल की, सिलेंडर की, डिफेमेशन. जो डिफेमेशन होता है, मान हानि होती है, उसके भी कई प्रकार होते हैं. लाइबल, सिलेंडर, कि आपने कुछ लिखकर किसी का की मान हानि कर दी या आपने बोलकर मान हानि कर दी, तो हर तरीके से मान हानि जो थी उसको एक रेस्ट्रिक्शन के रूप में रखा गया. साथ ही साथ देशद्रोह जिसको हम कहते हैं सेडिशन, उसको भी इसका एक रेस्ट्रिक्शन की तरीके से रखा गया. डिसेंसी एंड मॉरलिटी की अगेंस्ट में अगर कोई ऐसी चीजें हो रही हैं जो ऑफेंड करती हैं उसके उसको एक रेस्ट्रिक्शन की तरीके से रखा गया. और साथ ही साथ एक बड़ा वेक सा टर्म रखा गया जिसकी कोई कहना चाहिए निश्चित परिभाषा नहीं की जा सकती थी. वो था कि टू अंडरमाइन द अथॉरिटी ऑफ द फाउंडेशन ऑफ द स्टेट, कि अपने स्टेट की फाउंडेशन को, उसकी नींव को अंडरमाइन करने के लिए, कमजोर करने के लिए ऐसी कोई भी बात कही जाएगी तो वो रेस्ट्रिक्शन होगा, वो फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात नहीं करेगा. तो जब इस तरीके का जब ड्राफ्ट आया 13 आर्टिकल 13 में ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन में, तो उस पर फिर डिबेट के बाद कई मेंबर्स थे उन्होंने अपने ऑब्जेक्शंस भी रेज किए. एंड जब डॉक्टर अम्बेडकर ने इसके बारे में बोला, उन्होंने कहा कि ये जो भी रेस्ट्रिक्शंस हमने इस पे लगाए हैं वो रेस्ट्रिक्शंस, वो सारे रेस्ट्रिक्शंस हैं जो दूसरे देश में कानून पे इस पे फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन पे लगे हुए हैं, और साथ ही साथ जो कोर्ट के द्वारा लगाए गए हैं. इसलिए कोर्ट को डिस्क्रिप्शन ना देते हुए उन्हीं डिस्क्रिप्शन को हमने इसमें लगाने की कोशिश की है. हाउएवर जयप्रकाश नारायणी वॉज वन ऑफ द मेंबर. तो जब उन्होंने कहा कि ये जो लास्ट वाला आपने रेस्ट्रिक्शन लगाया है कि जो हमारे देश की जो फाउंडेशन है उसको किसी तरीके से अंडरमाइन ना करे, तो ये अपने आप में बहुत ही कहना चाहिए वेग है, इसको कहीं ना कहीं ठीक से इसको ड्राफ्ट किया जाए. तो व्हेन वी फाइंड दैट दिस आर्टिकल 9 दिस 13 वाज अगेन रेड बिफोर द मेंबर्स इन द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एंड फाइनली इट वाज ब्रॉट इन द कॉन्स्टिट्यूशन, इट वाज रीनंबर्ड. इसको दोबारा से जो नंबर दिया गया तो वो आर्टिकल 19 हो गया. तो आज के प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन में वो क्या है, आर्टिकल 19(1)(a). एंड 19(1)(a) के ऊपर जो रेस्ट्रिक्शन है दैट इज 19 क्लॉज 2. तो 19 क्लॉज 2 में वो जो शब्द की बात कही गई थी टू अंडरमाइन द फाउंडेशन ऑफ द स्टेट, उसको बदल कर यहाँ पर जो नया उसमें एक कहना चाहिए कि मॉडिफाई किया गया, तो उसको उन्होंने रखा विच टेंड्स टू ओवरथ्रो द स्टेट. जो इस तरीके की अगर कोई बात करता है कि जो स्टेट को अलग ओवरथ्रो करने की बात करता है, तो ऐसे किसी भी अभिव्यक्ति पे, ऐसे किसी भी बोलने की स्वतंत्रता पे ये एक रिस्ट्रिक्शन होगा. तो जब ये 19 क्लॉज 1 और 19 2 कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बन गया, और उसके बाद हमने देखा कि जुडिशियरी के सामने कुछ केसेस आने शुरू हुए फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन पे, तो सबसे पहले इसमें हमारे संविधान में एक अमेंडमेंट लाया गया 1950 में, जो फर्स्ट अमेंडमेंट था उसके द्वारा आर्टिकल 19(2) में टोटली उसको चेंज किया गया. और आज की डेट में हम जो पाते हैं वो अमेंडेड हमारा
रेस्ट्रिक्शन रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन है जिसमें 8 रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन की बात कही गई है और वो सॉवरेंटी ऑफ द इंडिया की बात करता है, सिक्योरिटी की बात करता है, वो डिसेंसी एंड मोरालिटी की बात करता है, वो हमारे फ्रेंडली रिलेशंस फॉरेन कंट्रीज से कैसे हैं उनकी भी एक बात करता है, डिफेमेशन की बात करता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बात करता है और कोई इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस है अगर उसकी भी बात करता है। तो जहां तक हम ये देखते हैं कि सॉवरेंटी ऑफ एंड इंटीग्रिटी ऑफ द नेशन की जो एक रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन है ये फर्स्ट अमेंडमेंट से नहीं लाई गई थी, दिस वॉज ब्रॉट बाई 16th amendment to the constitution. So now the point here is that in Indian constitution what we find is that speech and expression is a fundamental freedom which is available to every citizen. Wo har nagrik ko prapt hai subject to reasonable restriction as imposed by article 19 clause 2. तो 19(2) में जो 8 रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं उनके साथ ये फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन हमें प्राप्त है। बट नाउ हियर वी फाइंड दैट हाउ द जुडिशियरी हैज इंटरप्रेटेड द सिमिलर द सिंपल वर्ड्स ऑफ आर्टिकल 19(1)(a) के जो सिंपल से वर्ड्स थे दैट एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, इससे ज्यादा कुछ नहीं लिखा हुआ कि फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन हर नागरिक को प्राप्त होगा, सिर्फ इतना लिखा हुआ है। और इतने से शब्दों को जुडिशियरी ने कितना एक्सपेंड किया और उस स्पीच और एक्सप्रेशन में किन किन चीजों को इंक्लूड किया, दिस इज द ब्यूटी ऑफ द इंटरप्रिटेशन, दिस इज द ब्यूटी ऑफ द इंडियन जुडिशियरी दैट इट हैज गिवन अ न्यू ओरिएंटेशन, अ न्यू इंटरप्रिटेशन, अ न्यू वी कैन से स्टाइल of speech and expression and it has we can say given such things in the shape of this freedom of speech and expression is tarike se di hai ki humko ye lagta hai ki speech and expression mein aur bhi kya kya cheeze shamil ho sakti hain. To sabse pehle agar hum baat karte hain ki kis tarike se isko badhaya gaya aur judiciary pe ye power kahan se aayi, so we all know that the judiciary has been conferred with the power under the constitution as a protector, as a guardian of the fundamental rights. Wo ek watchdog ki tarike se kaam karegi, wo unki ek caretaker ki tarike se, aur jahan kahin bhi fundamental rights ka violation hoga वहां पर जुडिशियरी आगे आके काम करेगी। अभी कोविड के समय में भी देखा आप लोगों ने कि बहुत सारी ऐसे जो जजमेंट्स थे सो मोटो स्वयं से ही लेके आगे बढ़ के जुडिशियरी ने एज ए डिजास्टर मैनेजर बहुत जजमेंट्स दिए हैं। तो इसमें भी इंटरप्रिटेशन करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने स्पीच एंड एक्सप्रेशन को एक्सपेंड किया और इसमें जो सबसे पहला एक केस जिसपे मैं फोकस करना चाहती हूँ जिसमें प्रेस को भी इंक्लूड किया गया क्योंकि प्रेस इज नॉट रिटन इन द टेक्स्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन टू द प्रेस, प्रेस को भी मिला। दैट वाज अ जजमेंट, दैट वाज अ केस रोमेश थापर वर्सेस स्टेट ऑफ मेड्रास। क्योंकि ये बात हो रही है जुडिशियरी के एक्सपेंशन की तो केस लॉ तो यहाँ पर आएगा ही, मैं बहुत ज्यादा लीगलिटी में उसके नहीं जाऊंगी लेकिन केवल समझाने के लिए थोड़ा कि जिससे ये लगे कि हाँ जुडिशियरी ने किस तरीके से इसमें फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन को एक्सपेंड किया है। तो प्रेस को किस तरीके से यहाँ पर लिया गया, तो यहाँ पर एक गवर्नमेंट ऑफ मेड्रास 1950 का क्योंकि केस है तो गवर्नमेंट ऑफ मेड्रास ने उस समय एक ऑर्डर इशू किया जिसमें पब्लिक मेंटेनेंस पब्लिक ऑर्डर था 1949 का, जिसमें उन्होंने एक बैन लगा दिया कि जो पिटिशनर था इसमें रोपेश थावर वो एक जर्नल निकालते थे और उसमें पॉलिटिकल रिलेटेड इश्यूज पब्लिश होते थे तो बैन कर दिया कि ये पब्लिश नहीं होगा एंड दैट वाज चैलेंज बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ एंड द कोर्ट हैज स्ट्रक दैट बैन, उसने कोर्ट ने उसको बैन को हटाते हुए कहा दैट दिस इज अ वायलेशन ऑफ द फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन अंडर आर्टिकल 19(1)(a). तो इस तरीके से जो प्रिंट मीडिया की हम बात कर रहे हैं वो प्रिंट मीडिया को इसमें इंक्लूड करने के लिए कोर्ट ने अपना डिसीजन पहली बार ये दिया। So print media, that is through the journal publication. And now the another thing which is related to this expansion of the press, press that was the case of this Indian Express versus Union of India, Bennett Coleman versus Union of India, Sakal Papers versus Union of India. मैं दो चार केसेस के नाम आपसे इसलिए डिस्कस कर रही हूँ कि इन सभी केसेस में ये all the cases are related to the newspaper.
and the policies and the government orders relating to the control and regulation of the print, newsprint. Newsprint जो होता है वो रॉ पेपर होता है, रॉ पेपर जिसपे की न्यूज पेपर पब्लिश किया जाता है, तो उसके कंट्रोल की पॉलिसी को बनाते हुए को उसमें गवर्नमेंट ने कुछ पॉलिसीज बनाए जिससे कि जो न्यूज़पेपर ओनर्स थे उनको वो न्यूज़ प्रिंट जो रहा जिसपे वो पेपर छापते वो उन्होंने कंट्रोल कर दिया कि किसको कितना न्यूज़ प्रिंट दिया जाएगा. तो 1962 की एक ऑर्डर था और 1972-73 की पॉलिसीज थी गवर्नमेंट की जिसमें प्रिवेंशन की बात कही गई और उन्होंने एक नॉर्मल सा एक अपना रूल बना लिया कि वो जो न्यूज़पेपर जिनका सर्कुलेशन 1 लाख से ज़्यादा का है वो भी 10 पेज तक अपना पब्लिश करेंगे, न्यूज़पेपर प्रिंट करेंगे, और जिनका कम है वो अपना बढ़ा देंगे, उनको 10% हम ज़्यादा न्यूज़ प्रिंट देंगे, रॉ पेपर देंगे, और वो भी अपना 10 पेज तक का न्यूज़पेपर करेंगे. तो इसमें क्या हुआ, कुछ बड़े पेपर्स थे, बिग न्यूज़पेपर थे, और कुछ छोटे थे जो 6-7 पेज ही छापते थे और कुछ 14-15 पेज का पेपर छापते थे. तो इस तरीके से जो बिग न्यूज़पेपर्स जो थे, टाइम्स ऑफ इंडिया, बेनेट कॉलमन की मैं बात कर रही हूँ, इंडियन एक्सप्रेस की बात कर रही हूँ, तो इसमें जो भी चीज़ें हमने देखी जो कोर्ट के सामने लाई गई वो ये कि ये अपने आप में ऑर्डर जो है गवर्नमेंट का वो वायलेटिव है किसका, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. अब ये बात तो क्लियर थी कि स्पीच एंड एक्सप्रेशन में प्रेस की बात नहीं कही गई थी, लेकिन कोर्ट ने यहाँ पर तीनों ही जजमेंट में ये कहा कि जो न्यूज़ प्रिंट पे कंट्रोल लगाया गया है इससे आपने एक सर्कुलेशन को रोका है. सर्कुलेशन किस बात के लिए, कि जो वो पेपर कहना चाहता है वो पेपर आगे बढ़ा नहीं सकता है, उसकी आपने प्रतिबंध लगा दिया है कि वो 10 पेज तक का ही अपना पेपर उसमें छाप सकता है, तो इससे ज़्यादा न्यूज़ अगर कोई देना चाह रहा है तो वो उसमें नहीं आ पाएगा, and therefore this restriction is not reasonable. Reasonable restriction as I told you are given under 19(2) or 19(2) में इस तरीके की कोई restriction नहीं दी गई है कि कोई control करके उस पर ban लगाए कि कितना पेज छापेंगे कितना पेज नहीं छापेंगे. So the condition here is that the Supreme Court in all these three cases, there is one more case, Brijbhushan case, where the court in all these cases was of the opinion that this right to freedom of press is a part of Article 19 of the Constitution, and hence the control order of the newsprint is violative of Article 19(1)(a). 19(1)(a) का violative को violate करता है, इसलिए ये अपने आप में कोई सही order नहीं है, constitutional order नहीं है. इसके बाद अगर हम देखें कि दूसरी तरफ किस तरीके से बड़ा court का ये expansion हुआ, then electronic media. ये तो हम प्रिंट मीडिया की बात कर रहे हैं, इसके साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी बहुत एक्सपेंशन किया कोर्ट के द्वारा. और उस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में अगर हम देखते हैं तो जो चीज़ें सामने हमारे आती हैं वो आती हैं कि क्या जो प्रिंट किया जा रहा है जर्नल है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक जर्नल है या अदरवाइज है, या पिक्चर्स आ रहे हैं, मोशन पिक्चर्स आ रहे हैं, किस तरीके से मीडिया इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, तो क्या वो मीडिया के जो राइट्स हैं वो भी स्पीच एंड एक्सप्रेशन पे आएंगे, मीनिंग देयर बाई दैट दिस राइट इज अवेलेबल टू द सिटीजन, वो एक नागरिक को प्राप्त है, तो वो क्या जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू अपने आप को एक्सप्रेस करना चाह रहा है, बोलना चाह रहा है, उसके राइट भी इसमें 19(1)(a) में आते हैं या नहीं आते हैं, इस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने कुछ अपनी बातें कही. फॉर एग्जाम्पल टाटा प्रेस वर्सेस महानगर टेलीफोन्स लिमिटेड, ये अपने आप में एक केस था, और उस केस पे ये बात कही गई कि जो महानगर दिल्ली का जो टेलीफोन निगम है MTNL, तो वो जो डायरेक्टरी होती है जिसमें कि सभी लोगों के नाम और उनके टेलीफोन नंबर होते हैं, टेलीफोन डायरेक्टरी, उसको छापा जाता था और उसमें किस तरीके से खर्चा निकाला जाए उसको किस तरीके से आगे, तो उसका काम उन्होंने किसी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को भी दिया जिसने बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स जो हैं वो उसमें येलो पेज के नाम से येलो पेज पर उसको छाप दी. इसके अगेंस्ट में कुछ केस गया कि ये जो डायरेक्टरी है इसमें कॉमर्शियल एडवर्टीजमेंट्स भी सब आ रहे हैं और ये अपने आप में पार्ट नहीं हो सकता स्पीच एंड एक्सप्रेशन का, इसको वायलेटिव है ये. बट हियर द कोर्ट हेल्ड दैट this commercial advertisements or commercial speech is a part of speech and expression under article 19(1)(a). jo commercial speech hai wo bhi part hai. ye 1994 ka judgment tha, jabki 1964 mein ek hamdard dawa khana ka case aaya tha aur usme ek act pass hua tha to stop to prohibit the magical drugs remedies act.
उसमें ये था कि जो सेल्फ मेडिकेशन लोग कर लेते थे उसके ऊपर एक कंट्रोल ऑर्डर आया था गवर्नमेंट का, जिसको कि कोर्ट ने कहा कि ये अपने आप में वायलेटिव है 19(1)(a) का, और ये इसको इस तरीके से अधिकार नहीं है कि कोई भी व्यक्ति इस तरीके की अपना एडवर्टाइजमेंट कर सके, दैट व्हाट इज देयर रिलेटिंग टू द मैजिकल रेमेडी। वो आता है ना कई बार पेपर्स में, आप लोगों ने देखा होगा कि इसकी ये दवा खाइए इससे तुरंत सही हो जाएगा, मैजिकल है ये, बिल्कुल जादुई दवा दी जा रही है। तो इस तरीके से लोगों में गलत तरीके की आप स्पीच दे रहे हैं, गलत तरीके का आप एक इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, तो उसको प्रोहिबिट करने के लिए ये ऑर्डर आया था। एंड द कोर्ट हेल्ड दैट दिस ऑर्डर इज कॉन्स्टिट्यूशनल, दिस इज नॉट वायलेटिव ऑफ 19(1)(a). दिस वाज इन 1964, बट इन 1994 द कोर्ट हैज सेड दैट कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट्स आर द पार्ट ऑफ दिस 19(1)(a) unless they are not restricted by article 19 clause 2। अगर कोई रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन में नहीं आ रहे हैं तो वो अपने आप में ये कहा जाएगा कि ये जो है वो स्पीच एंड एक्सप्रेशन का पार्ट है। देन अनदर थिंग विच द कोर्ट हैज एक्सटेंडेड अबाउट दैट इज दैट कि क्या जो कन्विक्ट हैं, जो जेल में हैं, जो प्रिजनर्स हैं, उनको इंटरव्यू देने का, उनसे इंटरव्यू लेने का अधिकार इस 19(1)(a) में आता है या नहीं आता है। तो यहाँ पर भी कोर्ट ने कुछ मैटर्स में अपना जो जजमेंट दिया वो इस तरीके से कि एक प्रभा दत्त वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया का केस था, और बहुत इम्पोर्टेंट इन द सेंस कि ये जो केस था इसमें 1970s के आसपास, लेट 70s में, मिड 70s में एक बहुत बड़ा कांड हुआ था दिल्ली में, जिसमें दो बच्चों को, जो बच्चे थे उनका मर्डर किया गया था रंगा बिल्ला की तरफ से। एंड उस मर्डर में जो थे वो जो मर्डरर थे उनको जेल में रखा गया था। नाउ द पॉइंट हियर इज दैट द पर्संस हु वर द मर्डरर दे वर इन द जेल, एंड प्रभा दत्त वाज अ जर्नलिस्ट एंड शी वांटेड दैट शी हैड टू टेक द इंटरव्यू ऑफ दोस मर्डरर्स, उनका वो इंटरव्यू करना चाहते थे। तो यहाँ पर कोर्ट ने कहा कि अगर प्रिजनर्स जो लॉ है, प्रिजन लॉज हैं, इफ दे आर अलाउइंग दैट देन नेचुरली इट इज पॉसिबल दैट द इंटरव्यू कैन बी टेकन बाय दैट बाय दोज मर्डरर्स, एंड दिस इज एन एक्सटेंशन ऑफ आर्टिकल 19(1)(a)। इसी तरीके से शीला बारसे का एक केस आया यूनियन ऑफ इंडिया का, कि जो महिलाएं हैं जेल में हैं उनके साथ गलत तरीके का व्यवहार हो रहा है, उनके साथ ठीक तरीके से उनको चीजें प्रोवाइड नहीं की जा रही हैं, तो वो इंटरव्यू लेना चाहते थे। एंड हियर अगेन द कोर्ट हैज गिवन दी सिमिलर थिंग। स्टेट वर्सेस चारुलता जोशी जो है वो भी इसी से संबंधित एक केस था, आर राजगोपाल था वो भी इसी से रिलेटेड केस था। तो जहां तक हम बात कर रहे हैं कि ये एक एक्सटेंशन जो था सुप्रीम कोर्ट का वो चलता रहा। इसके बाद अगर हम देखते हैं कि कुछ जो मोशन पिक्चर्स हैं, क्या उस पर भी जो प्री सेंसरशिप हो जाती है तो क्या वो वायलेटिव है 19(1)(a) का? तो यहाँ पर कुछ ऐसे केसेस थे, फॉर एग्जांपल एक उड़ीसी कम्युनिकेशन प्राइवेट लिमिटेड का एक जो केस था, उसमें जो फिल्म स्क्रीन की जाती है उसके ऊपर ये जजमेंट कोर्ट के आए कि क्या ये फिल्में जो दिखाई जा रही हैं उनको दिखाने से पहले जो सेंसर किया जाता है वो अपने आप में प्री सेंसर, वो 19(1)(a) का वायलेशन है या नहीं है। एंड कोर्ट हेल्ड दैट बिकॉज देयर इज ए कमिटी व्हिच वर्क्स अपॉन दैट, ए सर्टिफिकेट हैज बीन गिवन, यू सर्टिफिकेट और ए सर्टिफिकेट, एंड दैट व्हाट इज द पिक्चर वो पहले देखकर उस पर अपने डिसीजन देती है, तो ये अपने आप में वायलेटिव नहीं है और इस तरीके की चीजें की जा सकती हैं। तो देयर आर सर्टेन केसेस ऑन दिस प्री सेंसरशिप आल्सो, फॉर एग्जांपल के ए अब्बास इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट वाज ऑफ 1971 जजमेंट। उसमें कुछ राइटिंग्स थी और एक पिक्चर की बात कही गई थी, मोशन पिक्चर, तो पहली बार जो मोशन पिक्चर को भी इसका पार्ट कहा गया 19(1)(a) का। देन दिस ओडिसी कम्युनिकेशन, एक बहुत पुराना कोई सीरियल आता था होनी अनहोनी, और उस होनी अनहोनी के ऊपर लोगों ने कुछ कोर्ट में केस फाइल किया कि ये अपने आप में एक ऐसा सीरियल है जो सुपर स्टेशंस को बहुत ज्यादा फैलावा दे रहा है, जो एक अंधविश्वास है उसको फैलावा दे रहा है होनी अनहोनी में, तो दिस इज नॉट टू बी देयर, एंड द कोर्ट एक्सेप्टेड दैट। एंड देन अनदर वाज द बॉबी इंटरनेशनल केस, एक बैंडिट क्वीन करके एक पिक्चर आई थी, तो उसमें भी ये था कि इसमें बहुत हिंसा दिखाई गई है, गलत है, तो यहाँ पर भी कोर्ट ने मोशन पिक्चर की बात करी।
तमस नाम से एक सीरियल आया था, उसमें भी रमेश दलाल के नाम से कोर्ट ने केस दिया। तो उसके बाद अभी लेटेस्टली आप लोगों ने देखा होगा एक आरक्षण पिक्चर आई थी, जिसमें ये कहा गया था कि आरक्षण को लेकर बहुत बवाला हो जाएगा और पब्लिक ऑर्डर और लॉ एंड ऑर्डर की समस्या हो जाएगी, इसलिए इस पिक्चर को बैन किया जाए, इसको रेस्ट्रिक्ट किया जाए, ये पिक्चर हॉल में ना लाई जाए। तो प्रकाश झा इंटरनेशनल के नाम से केस आया और कोर्ट ने कहा दैट दिस डज नॉट कम अंडर एनी ऑफ द रेस्ट्रिक्शन अंडर आर्टिकल 19(2) एंड दिस इज देयर राइट टू शो एंड अंडर आर्टिकल 19(1)(a)। तो जो मोशन पिक्चर्स की मैं बात कर रही हूँ, तो वो मोशन पिक्चर्स के भी बहुत सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के एक्सटेंशन करते हुए ये कहे कि दैट दिस इज द पार्ट ऑफ आर्टिकल 19(1)(a)। Now another extension of Article 19(1)(a) is that whether there is a right to reply also. अगर हमने कोई बात आपसे कही है तो केवल हम ही कह सकते हैं या आपको अपना उत्तर देने का भी अधिकार है उसमें? उत्तर इन द सेंस कि हमने जिस भाषा में आपसे बात की है आप भी हमें उसी भाषा में और उसी तरीके से उत्तर दे सकते हैं या नहीं? So there was one case decided by the Supreme Court, that was LIC, Life Insurance Corporation versus Professor Manubhai Disha. तो 1992 का जजमेंट था ये सुप्रीम कोर्ट का। यहाँ पर डॉक्टर ये प्रोफेसर मनुभाई डीशा गुजरात के थे और इन्होंने एक अपना रिसर्च पेपर पब्लिश किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो LIC है वो पॉलिसी होल्डर से जो प्रीमियम लेती है वो बहुत ज्यादा लेती है, उसका जो रेट्स हैं वो बहुत हाई हैं, और इस तरीके का सर्वे करते हुए उन्होंने एक अपना रिसर्च पेपर पब्लिश किया। When this paper was published, then there was a contradiction from the LIC. LIC की तरफ से उसका एक खंडन गया, मिस्टर कृष्णन जो उनके समय मैनेजर थे एग्जीक्यूटिव, उन्होंने उसका खंडन करते हुए उसी पेपर में छापा कि ये गलत, और साथ ही साथ वही खंडन उन्होंने एक इन हाउस पत्रिका भी थी योग अक्षमा LIC की, उसमें भी वो पत्रिका में छाप दिया। तो जब खंडन पहला छपा उसी पेपर में जिसमें पहला आर्टिकल मनुभाई डीशा का छपा था, तो मनुभाई डीशा ने भी अपना उसमें एक रिजाइंडर करके उन्होंने अपना एक और पत्र लिखा कि इसमें ये चीजें गलत बताई जा रही है खंडन में और ये असलियत है, और साथ ही साथ उन्होंने अप्लाई किया कि जो योग अक्षमा जो आपकी इन हाउस पत्रिका है उसमें भी मेरा ये दोबारा से लेटर छापे, मैं अपना रिप्लाई देना चाहता हूँ जो आपने खंडन किया है। But here he was not allowed by the LIC and hence the case was brought before the Supreme Court of India, and the Supreme Court said that the right to reply is a part of Article 19(1)(a) of the Constitution. अगर आप कुछ कह रहे हैं तो उस पर आपका reply आ रहा है तो वो reply को छापना भी 19(1)(a) का ही part है, and hence here right to reply was held to be this fundamental right under 19(1)(a). Then in the cases of the expressions also, there were certain expansions by the Supreme Court of Article 19(1)(a). For example, there was a case which was decided by the Supreme Court that whether this furling of the national flag on the house, जो अपने घर में हम राष्ट्रीय ध्वज फैला सकते हैं या नहीं फैला सकते हैं, क्या ये हो सकता है नहीं हो सकता है, सो दिस वॉज हेल्ड टू बी एन एक्सटेंशन ऑफ आर्टिकल 19(1)(a) एंड द केस नेम वॉज यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेज नवीन जिंदल। तो इन नवीन जिंदल के केस में कोर्ट ने कहा कि आप अपने घरों में राष्ट्रीय ध्वज को फहरा तो सकते हैं बट सर्टेन डायरेक्शंस वर इंस्ट्रक्शंस वर आल्सो गिवन दैट इज गिवन देयर इन द फ्लैग कोड, जो राष्ट्र ध्वज का जो कोड है उसको फॉलो करते हुए, मीनिंग देयर बाय विद ऑल रेस्पेक्ट फुल रेस्पेक्ट यू कैन गो अहेड फॉर फर्लिंग और होस्टिंग द फ्लैग एट योर हाउस। सो दिस वॉज अनदर एक्सटेंशन ऑफ द राइट टू स्पीच एंड एक्सप्रेशन। देन राष्ट्रीय गान के संबंध में एक ये था कि क्या ये जो हमारा अधिकार है बोलने का, इसके साथ ही साथ क्या इसमें साइलेंस का भी अधिकार सम्मिलित है या नहीं, चुप रहने का अधिकार भी सम्मिलित है या नहीं? तो हम बोलने का अधिकार चुप रहने के अधिकार का एक पूरक है या नहीं, इस तरीके की एक बात आई, एंड द केस वॉज नोन एज द नेशनल एंथम केस, विजय इमैनुअल वर्सेस केरला। तो जो विजय इमैनुअल केरला का केस था, इसमें एक स्कूल था जहां पर मॉर्निंग आवर्स में प्रेयर्स हो रही थी और उस प्रेयर में राष्ट्रीय गान जब गाया गया तो तीन बच्चे जो जेहुआ विटनेस जेहुआ कम्युनिटी को बिलोंग करते थे वो राष्ट्रीय गान तो नहीं गा रहे थे,
लेकिन वो उन्होंने कोई डिसरेस्पेक्ट भी शो नहीं की, और जिस तरीके से अटेंशन होकर राष्ट्रीय गान गाया जाता है वो अटेंटिव रहे, वो अटेंशन में रहे, लेकिन उन्होंने गाया नहीं। तो जब ये स्कूल अथॉरिटीज ने उन तीनों के अगेंस्ट में एक्शन लेके उनको एक्सपेल कर दिया कि आपने राष्ट्रीय गान की जो है वो अवमानना की है और आपको स्कूल से निष्कासित किया जाता है। When these students, they went to the court of law and the court said that this is not the violation because this is the violation of their fundamental right under Article 19(1A). Expulsion is the violation of Article 19(1A) because right to freedom of speech and expression includes right to be silent. आपको चुप रहने का अधिकार भी है। वो कोई डिसरेस्पेक्ट शो नहीं कर रहे थे। अगर उनका रिलीजन उनकी कम्युनिटी अलाउ नहीं करती है तो ये अपने आप में कोई बड़ी बात नहीं है। अगर वो डिसरेस्पेक्ट शो करते देन ओनली इट वुड बी अ केस ऑफ वायलेशन एंड दैट वुड कवर अंडर 19 क्लॉज 2, बट इट इज द पार्ट ऑफ 19(1A) दैट अ सिटीजन हु इज हैविंग द स्पीच एंड एक्सप्रेशन, दैट स्पीच एंड एक्सप्रेशन ऑल्सो इंक्लूड्स राइट टू बी साइलेंट। वो चुप रहने का अधिकार भी इसमें अपने आप को दिया गया है। Then one more expansion of this Article 19(1A) on which a specific law has also been enacted by the Parliament in 2005, that is right to know and right to information. कि क्या हमें अधिकार है कि ये स्पीच एंड एक्सप्रेशन के अंतर्गत जानने का अधिकार है हमें या नहीं है, या हमें इंफॉर्मेशन सूचनाएं एकत्रित करने का अधिकार है या नहीं है। सो हियर देयर आर नंबर ऑफ केसेस वेयर वी कैन फाइंड दैट द सुप्रीम कोर्ट हैज सेड दैट फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन इंक्लूड्स इन इटसेल्फ द राइट टू नो। चाहे हम राजनारायण वर्सेज इंदिरा नेहरू गांधी की बात करें, चाहे हम इसमें SP गुप्ता वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया की बात करें, और दिनेश त्रिवेदी का केस है, वेस्ट बंगाल वर्सेस क्रिकेट एसोसिएशन का केस, देयर आर लॉट मेनी केसेस, बट इन ऑल द केसेस द पॉइंट इज दैट दिस राइट टू नो इज द पार्ट ऑफ आर्टिकल 19(1A) एज स्पीच एंड एक्सप्रेशन। कि जब तक हम जानेंगे नहीं तब तक हम बोलेंगे। अगर हमें जानने का अधिकार है, हमें बोलने का अधिकार है, तो हमें उसके साथ साथ उसका जानने का भी अधिकार है। विदाउट इंफॉर्मेशन वन कैनॉट स्पीक। यू आर ऑल द टीचर्स, आप सभी टीचर्स हैं, आप वैक्यूम में नहीं बोल सकते, शून्य में नहीं बोल सकते। विवेकानंद जी वो छोड़ दीजिए, उन्होंने शून्य पर भी बहुत बड़े भाषण दिए थे, लेकिन अदरवाइज अगर हम देखें तो बिना इंफॉर्मेशन के हम नहीं बोल सकते हैं, हमें इंफॉर्मेशन चाहिए। तो ये जो इंफॉर्मेशन है, ये जो राइट टू नो है, जानने का अधिकार है, दिस इज दी नेसेसरी कोरोलरी और नेसेसरी कॉन्सिक्वेंस ऑफ राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। तो इन डेमोक्रेसी व्हेन वी से दैट इट इज दी गवर्नमेंट ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल, देन द पीपल हैज द राइट टू नो एज टू व्हाट द गवर्नमेंट इज डूइंग। दिस वॉज द जजमेंट इन SP गुप्ता वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया एंड राजनारायण वर्सेज स्टेट ऑफ UP ऑल्सो, कि ये जो जानने का अधिकार है ये हर व्यक्ति को इसी 19(1A) में प्राप्त है, और ये इसके लिए ये जरूरी नहीं है कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन, इतनी बड़ी डेमोक्रेसी में हर व्यक्ति जाके सरकार से पूछे कि क्या किया जा रहा है। सो फॉर दैट प्रेस कैन डू दिस रोल, एंड दैट्स वाई यू नो दैट दिस प्रेस हैज बीन और मीडिया इज ऑल्सो नोन एज द फोर्थ पिलर ऑफ द डेमोक्रेसी। जो डेमोक्रेसी है उसके तीन पिलर की अगर हम बात करते हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी, तो मीडिया इज कंसिडर्ड टू बी द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। सो दैट मीडिया कैन प्रोवाइड दोज इंफॉर्मेशन टू अस, एंड बाय हैविंग दोज इंफॉर्मेशन, बाय हैविंग दैट नॉलेज वी कैन स्पीक ऑन दैट। तो हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं डेमोक्रेसी में इस जानने के अधिकार से। तो ये जो केसेस थे राइट टू इंफॉर्मेशन पर, राइट टू नॉलेज पर, दीज वर द जजमेंट व्हिच वर गिवन बाय द सुप्रीम कोर्ट एज एन एक्सटेंशन ऑफ आर्टिकल 19(1A)। इससे भी आगे बढ़कर सुप्रीम कोर्ट ने कहा डेमोक्रेसी में ये जरूरी है कि जो वोटर्स हैं, जो मतदाता हैं, उनको जानने का अधिकार है या नहीं है। एंड इट वॉज टेकन बाय द सुप्रीम कोर्ट इन 2002 में जजमेंट आया एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, और उसके बाद 2003 में PUCL वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, जहां पर कोर्ट ने खुले शब्दों में कहा कि जो वोटर्स हैं
उनको उनके वो किसको वोट देने जा रहे हैं, हु आर द पर्संस हु आर कंटेस्टिंग द इलेक्शन, दिस इज द राइट ऑफ द वोटर टू नो द वेयर अबाउट्स ऑफ दोस पर्संस हु आर कंटेस्टिंग द इलेक्शन. जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, जो हमारे प्रतिभागी हैं, वो किस तरीके की उनके संबंध में जानकारी, उनके एसेट्स क्या है, प्रॉपर्टी क्या है, उनकी कोई लायबिलिटीज हैं, क्रिमिनल लायबिलिटीज हैं या नहीं है, एजुकेशन क्या है, प्रॉपर्टी, जो भी चीजें हैं उनकी, वो सब अपने आप को वो डिक्लेयर करें. ये एक अधिकार वोटर्स को दिया गया एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स, एंड उसके बाद PUCL में भी इसको आगे बढ़ाया गया. लेकिन जहां तक देखा जाता है कि ये जो अधिकार कोर्ट ने दिया 2002 और 2003 में वोटर्स को, ये अपने आप में पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था. और इस पे फिर बहुत सारे और भी केसेस आए. फॉर एग्जांपल रिसर्जेंस का एक केस आया, रिसर्जेंस इंडिया वर्सेस इलेक्शन कमिश्नर, इट वाज इन 2013 में आया, और जिसमें कोर्ट ने ये कहा कि ये जो दो केसेस में डायरेक्शंस दिए गए हैं इसको फॉलो करना इलेक्शन कमीशन का भी काम है. और उन्होंने साथ ही साथ ये भी इस पे कुछ सर्वे किया, ये पंजाब से रिलेटेड था और पंजाब में उस समय इलेक्शन हो रहा था, उस समय एक सर्वे किया गया कि कितने ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो इलेक्शन लड़ रहे हैं जिनका क्रिमिनल बैकग्राउंड है, और उनको क्यों नहीं रोका जा रहा है, या उनको क्यों नहीं प्रदर्शित किया गया, बताया गया, उनको क्यों नहीं इन्फॉर्म किया गया. तो इन सब चीजों को लेते हुए ये रिसर्जेंस इंडिया का एक केस आया, जिसमें कि कोर्ट ने कहा कि जो दो केस में निर्देश दिए गए हैं कोर्ट के द्वारा, इनको फॉलो किया जाए. और उसके बाद भी वो फॉलो जब नहीं किया गया, तो 2019 में फिर एक और केस सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया, पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन करके ये केस था, पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन, जिसमें कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस दी और कहा कि इन डायरेक्शंस को फॉलो करना जरूरी है, अगर फॉलो नहीं किया जाएगा तो कंटेम्प्ट में प्रोसीडिंग शुरू हो सकती है, 129 में प्रोसीडिंग शुरू हो सकती है. तो उसमें फिर से 10-11 गाइडलाइंस दी गई थी, और 2019 का ये जजमेंट था. इस पर भी कहा जा सकता है कि इलेक्शन कमीशन ने या पॉलिटिकल पार्टीज ने बहुत ज़्यादा अटेंशन नहीं पे किया और सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन में नहीं आ रही थी. तो अभी 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने रामबाबू सिंह ठाकुर का एक जजमेंट दिया, और जिसमें बहुत ही कहना चाहिए स्ट्रिक्ट शब्दों में जस्टिस चंद्रचूड़ के द्वारा ये कहा जा रहा था कि इस संबंध में जो भी डायरेक्शंस 2019 के जजमेंट में दिए गए हैं उनको फॉलो करने, नहीं तो इस पे कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू की जा सकती है. और उसमें जो डायरेक्शंस दिए गए थे मेनली वो रिलेट करते थे कि इंडिविजुअल जो कंटेस्ट कर रहा है इलेक्शन, उसका एजुकेशन, उसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, उसके एसेट्स क्या है, क्रिमिनल लायबिलिटी क्या है, जिस समय वो नॉमिनेशन कर रहा है उससे पहले क्या उसके अगेंस्ट में कोई चार्जशीट लगी है, कोई क्रिमिनल केस बनता है या नहीं बनता है. और ये सारी इंफॉर्मेशन एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार न्यूज़पेपर में, जो वर्नाकुलर जो लैंग्वेज है उसमें हर किसी में पब्लिश किया जाएगा. और ना सिर्फ न्यूज़पेपर में बल्कि सोशल मीडिया में भी, उसमें फेसबुक, ट्विटर, सोशल मीडिया जो है उस सब में भी इसकी जानकारी दी जाएगी. और साथ ही साथ जिस पॉलिटिकल पार्टी से वो खड़ा हो रहा है वो पॉलिटिकल पार्टी की वेबसाइट पे भी उस व्यक्ति से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी. तो ये सारे जो गाइडलाइंस थे ये इसमें पब्लिक फाउंडेशन वाले केस में दिए गए थे, जिसको रामबाबू सिंह ठाकुर में भी सुप्रीम कोर्ट ने बड़े आड़े हाथों लिया. एंड दिस इज हाउ वी सी दैट राइट टू हैव द इंफॉर्मेशन एंड राइट टू नो the antecedents of the persons who are contesting the election, that is covered as a part of article 19(1)(a). So law is there, so I'm not going to discuss in detail as to what is the law regarding right to information. That's a good law which is considered to be a vibrant for the democracy. Then another extension which we find in today's scenario, that is related to the right to dissent. जो हमारा स्पीच एंड एक्सप्रेशन है, तो क्या उसके साथ हम डिसेंट या असहमति करना भी हमारा ये फ्रीडम के अंतर्गत आता है या नहीं आता है. तो यू मे बी रिमाइंडिंग ऑफ द अरेस्ट ऑफ द 5 यू कैन से लिटरेरी पर्सन, से जो एक साहित्यकार थे, उन्होंने कुछ ऐसा पेपर में और अपनी ऐसी बयान दिए थे जिसके ऊपर उनको महाराष्ट्र पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था, और जिसमें कि सुधा भारद्वाज और अरुण फेरेरा टाइप जो 5 लोग थे उन लोग को कर लिया था. और फिर जब सुप्रीम कोर्ट में जब केस गया तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको बंद कर, उनको अरेस्ट को हटाते हुए हाउस अरेस्ट की बात कही. तो
तो उसमें जो चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने अपनी बात कही, दैट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट दैट डिसेंट इज द सेफ्टी वॉल्व ऑफ द डेमोक्रेसी. अगर आप इसको अलाउ नहीं करेंगे तो ये वर्स्ट होने के चांसेस हैं, ये फट जाएगा. तो जो भी व्यक्ति अगर बोल रहा है, डिसेंट अपनी दे रहा है, गवर्नमेंट के अगेंस्ट में भी जाके बात कर रहा है, तो ये उसका इसमें अधिकार होता है. राइट टू डिसेंट इज वेरी मच अवेलेबल टू एवरी पर्सन इन द डेमोक्रेसी. इट इज नॉट दैट यू ऑलवेज स्पीक इन फेवर ऑफ, यू कैन स्पीक, बट दैट शुड नॉट कम अंडर एनी ऑफ द रेस्ट्रिक्शन ऑफ आर्टिकल 19(2). 19(2) में जो रेस्ट्रिक्शन है, सॉवरेंटी एंड इंटेग्रिटी सिक्योरिटी ऑफ स्टेट फ्रेंडली रिलेशंस विद द फॉरेन कंट्रीज, उस पर नहीं आनी चाहिए, इसके अलावा आप बोल सकते हैं. तो दिस इज हाउ, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन रेफरेंस टू दिस राइट टू डिसेंट. देन देर वॉज वन मोर केस वेरी रिसेंटली डिसाइडेड बाई द सुप्रीम कोर्ट ऑन 19 May, दैट इज अर्णव रंजन गोस्वामी वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया. You may be aware about Arnab Goswami. Arnab Goswami जो TV पर उनके दो न्यूज चैनल हैं, हिंदी में एक, इंग्लिश में रिपब्लिक और आर भारत के नाम से. तो महाराष्ट्र के पालघर में, डिस्ट्रिक्ट पालघर में 3 मर्डर हुए थे, ब्रूटल किलिंग्स ऑफ द 3 persons, and there were 2 साधुस were there. 2 साधु थे और एक और व्यक्ति, इन तीनों की किलिंग हुई थी, जो उन्होंने 16 अप्रैल को और 20 अप्रैल को अपने दोनों चैनल्स पर दिखाया, हिंदी में और इंग्लिश में. उसके बाद उनके अगेंस्ट में कई स्टेट्स में, इंक्लूडिंग वन यूनियन टेरिटरी एट दैट टाइम जम्मू एंड कश्मीर, उसमें भी कुल मिला के उनके ऊपर बहुत सारे FIRs दर्ज कराए गए अलग अलग स्टेट्स में, हरियाणा में, पंजाब में, भोपाल में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में. लेकिन जो बात इसमें कॉमन थी वो ये आइडेंटिकल टर्म्स में थी, जितनी भी उसमें FIR हुए थे उन सबके जो लैंग्वेज थी वो बिल्कुल एक थी, सीरियल नंबर था वो बिल्कुल एक जैसा था, जो कंटेंट्स थे वो बिल्कुल एक जैसे थे, आइडेंटिकल बिल्कुल. पैराग्राफ की जो सिक्वेंसिंग जिसको हम कहते हैं वो सब एक थी. मतलब ये कि किसी एक व्यक्ति ने एक जगह बैठ के लिखा और उस एक एप्लीकेशन पर जगह जगह उसके अगेंस्ट में FIR दिए गए. फंडामेंटल फ्रीडम, बिकॉज अ मीडिया जर्नलिस्ट इज ऑल्सो हैविंग दिस फंडामेंटल फ्रीडम ऑफ आर्टिकल 19(1A). 19(1A) में जो फ्रीडम मिली हुई है सिटीजन को, मीडिया जर्नलिस्ट को भी वही फ्रीडम मिले हुए हैं और वो उसको अपना एंजॉय कर सकता है सब्जेक्ट टू 19(2). Then another extension which I am not going into detail, that is right to internet is a part of 19(1A) or not. So very recently the Supreme Court in Anuradha Bhasin versus Union of India case declared that this is protected under 19(1A) as well as 19(1G). Protect kiya gaya hai. उसके साथ ही साथ फिर मीडिया प्रोफेशनल का एक केस आया था, उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने सेम बात कही कि फाउंडेशन ऑफ फॉर मीडिया प्रोफेशनल 2020 का जजमेंट था 11 May का. और एक फहीमा शरीन का केस था केरला हाईकोर्ट का, जिसमें दिस राइट टू इंटरनेट वॉज हेल्ड टू बी ए फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 19(1A) एज वेल एज 21. तो जहाँ तक फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात अगर हम देखते हैं, तो ये अपने आप में एक ऐसा अधिकार है जो हर व्यक्ति को, हर नागरिक को प्राप्त है, और इसके कई एक्सपेंशंस हैं, कई एक्सटेंशन हैं जिसको हम एंजॉय कर सकते हैं सब्जेक्ट टू सर्टेन रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस विच आर देयर इन 19(2). एज आई एम नॉट हैविंग द टाइम, सो आई विल नॉट बी गोइंग टू द डिटेल्स ऑफ द रेस्ट्रिक्शंस. दो वेरी इंपॉर्टेंट केस ऑफ प्रशांत भूषण वॉज देयर ऑन द कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट, बट let me finish here and the house is now open for the questions which you can ask from me regarding this. Thank you. Any question? Question?